हेलो गाइस, मैं हूं विष्णु यादव ऑफिशियल। कृपया लाइक करें, शेयर करें। गाइस, आज हम आपको बताने वाले हैं एंड्रॉयड फ़ोन में आप लोग माई जियो ऐप से गाना रिंगटोन मतलब कि अपना कैलर टोन की कैसे सेट करें। तो आपको पहले क्या करना है, एंड्रॉयड फ़ोन को लेना है और उसमें प्ले स्टोर खोलना है। उसके बाद प्ले स्टोर खोलने के बाद उसको पहले खोल लीजिए। उसके बाद इसमें देखो, इसमें लिखो जियो। जियो लिख के ओके, उसके ओके कर दो, सर्च मारो। मेरा तो अभी खुला हुआ है, मैं इसको खोला हुआ हूँ, मेरा तो अभी इंस्टॉल है। अब उसके बाद इंस्टॉल करो यहाँ से। उसके बाद माई जियो ऐप खोलो यहाँ से। खोलने के बाद मेरे में पैटर्न पड़ा हुआ है। खोलने के बाद इसको खोलो पूरा। जब तक खुलता है तब लोग आप लोग मेरा चैनल लाइक शेयर कमेंट सब्सक्राइब जरूर करें। ये देखो खुल गया। यहाँ पे डाटा बताता है, डाटा आपके में कितना डाटा रह गया है। तो फिलहाल में मेरे में तो डाटा रह गया है 665 MB, 665.40 MB। और उसके बाद क्या करना है आपको, यहाँ ऊपर थोड़ा ऊपर क्लिक करो। यहाँ पे देखो दिख रहा है जियो ट्यून। जियो ट्यून आपको दिख रहा होगा, यहाँ पे क्लिक करो। जियो ट्यून पर क्लिक करने के बाद यहाँ आ गया। ये यहाँ बहुत सारे गाने आ गए हैं। ये अभी देखो, मैं ये वाला गाना बुक किया हूँ, लगाया हूँ। यहाँ पे ऐसे चेक कर सकते हो आप। उसके बाद अगर आपको कोई भी सर्च मार के गाना लगाना है तो यहाँ सर्च लिखा हुआ हमारो, वहाँ पे कोई भी गाना सर्च कर सकते हो आप। यहाँ पे लगाने के बाद अब देखो सर, मैं यहाँ पे गाना लगाऊंगा, बोल दो जरा। ये वाला सेट करो, गाना सेट होने वाला है। यहाँ डन कर दो। डन हो गया मेरे में। अब आपके में ये गाना लग चुका है। यहाँ पे देखो लग के आ रहा है अजहर, गाना लग चुका है। तो फ्रेंड्स, आप अगर मेरे चैनल पर नए आए हो तो लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करें।